हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का दिव्यांश बिरथरे यूट्यूब एडुकेटर चैनल में। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी के लव एंड सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कि आप लोगों ने इस चैनल को 26,000 सब्सक्राइबर पे पहुंचा दिया है। तो आज जो मैं डिक्टेशन आप लोग को बोलने वाला हूँ वो 2018 में जो डिक्टेशन बोला गया था स्किल टेस्ट में, इसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी मैंने बोल दिया है। ठीक है, ये जो मैं बोलूँगा ये उस वीडियो का सेकेंड पार्ट रहेगा। अगर फर्स्ट वीडियो का अगर आप लोगों ने डिक्टेशन नहीं लिखा है तो देख लीजिएगा, मैं साइड में स्क्रीन पे उसका थंबनेल आप लोगों को दिखा दूंगा कैसा है उसका, और नीचे में आप लोग जैसे भी स्क्रॉल करेंगे तो आप लोगों को वो वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, तो और उसका मैंने एक्सप्लेनेशन भी अच्छे से कर दिया है। ठीक है, वो भी ग्रुप में, वो भी चैनल पर डल चुका है। अभी जो मैं डिक्टेशन बोलूँगा ये भी वीडियो जल्दी जल्दी अपलोड हो जाएगी, और इसका जो डिफ़िकल्ट वर्ड की आउटलाइंस है वो भी आप लोगों को बहुत जल्दी मिल जाएगी। सो कीप पेशेंस विदाउट वेस्टिंग अवर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड फ्रेंड्स। द डिक्टेशन विल स्टार्ट लेटर 3 सेकेंड्स। स्टार्ट। हाउ एवर आई एडमिट दैट मच स्टिल नीड्स टू बी डन टू इम्प्रूव द प्रोस्पेक्ट्स फॉर फार्मर्स एस्पेशली इन रेन फेड areas for dry land agriculture. We will need to work towards ensuring more remunerative prices for our farmers. We have recently constituted an expert group to look into the problem of agricultural indebtedness. I am confident that in a few months we will take concrete measures to help our farmers overcome the burden of crushing debt. Most importantly, we must ensure that more people get employment in manufacturing and services so that the disproportionate burden on agriculture in providing a livelihood to 2/3 of our population get reduced. Therefore, I urge all our political leaders to think deeply about the future of our country. We must shun the politics of divisiveness and adopt the politics of change and progress. Our political parties and leaders must learn to work together to build a consensus around national issues. If we are able to do so, I am confident we will be able to realize the golden future. In a sense, both these momentous happenings represented the sovereign will, the cultural and linguistic pride, and the identity of the Kannadiga people. As such, the people of this state are always the focal point of all our endeavors and of all that is undertaken in this legislative building. Having said that, Karnataka's dreams are not for Karnataka alone. They are dreams for all of India. Karnataka is an engine of the Indian economy. It is a mini India that draws without losing its cultural and linguistic distinctiveness. Youth from all over the country, they come here for knowledge and for jobs, and they give their labor and intellect. Everybody gains. There was a time when Hampi here in Karnataka was one of the richest and greatest cities
इन द वर्ल्ड टुडे एज आर कंट्री स्ट्राइव्स टू रीगेन इट्स इम्पोर्टेंस इन द ग्लोबल इकोनॉमी एंड इंटरनेशनल सिस्टम. वंस अगेन वी लुक टू कर्नाटका टू प्रोवाइड इंडिया विद द एनलाइटनमेंट द टेक्नोलॉजी एंड यूनिटी ऑफ पर्पस टू टेक अस फॉरवर्ड एज रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल ऑफ कर्नाटका. द मेम्बर्स ऑफ द टू हाउसेस हियर हैव अ स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. लेजिस्लेचर्स आर बोथ पब्लिक सर्वेंट्स एज वेल एज नेशन बिल्डर्स. इंडीड एनीबडी हु परफॉर्म्स हिज और हर ड्यूटीज विद ऑनेस्टी एंड डेडिकेशन इज अ नेशन बिल्डर. Those who maintain this building are also nation builders. Those who provide it security are nation builders too. It is by the efforts of ordinary citizens who diligently carry out everyday tasks that nations are built. As you sit and work in this Vidhan Sabha, I am confident you will never forget this and will continue to draw inspiration from it. Let us then make this Diamond Jubilee not just the celebration of a proud past, but a commitment to an even greater future, a great future for Karnataka and a great future for India. From the current 17% of GDP, we are determined to take it to 25% by 2025. Industry requires a large volume of water. This is particularly true for the manufacture of electronic hardware, computers and mobile phones. These are all focus areas for Make in India. Currently, 80% of water in India is used by agriculture and only 15% by industry. In the coming years, this ratio will change. The total demand for water will also rise. Efficiency of water use and reuse, therefore, has to be built into the blueprint of industrial projects. Business and industry need to be a part of the solution. That is why I am glad large manufacturing companies are present at this conference. Friends, India is urbanizing at a rate not seen in its history. An effort is being made to build or upgrade 100 modern cities as part of the Smart Cities initiative. As we know, reuse of water, solid waste management and better sanitation infrastructure and practices are benchmarks to assess smart cities. In urban India, 40 billion liters of waste water is produced every day. It is vital to adopt technology to reduce the toxic content of this water and to deploy it for irrigation and other purposes. This has to be part of any urban planning program. I must also point to the significant regional variations in India. When it comes to the experience with water, on the one hand, groundwater sources are being savagely exploited and depleted in some of our northern and
वेस्टर्न स्टेट्स। ऑन द अदर हैंड इन ईस्टर्न एंड नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स देयर इज द चैलेंज ऑफ ओवरफ्लोइंग रिवर्स एंड ऑफ रेगुलर फ्लडिंग। ईयर आफ्टर ईयर दिस डैमेजेस ह्यूमन हैबिटेशन एंड इज लीडिंग टू ट्रेजिडीज इन काउंटलेस फैमिलीज ऑन अ मल्टी स्टेक होल्डर एंड मल्टी प्रोंज्ड अप्रोच कैन एड्रेस सच कैलामिटीज। दिस इंक्लूड्स अचीविंग एन इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स वेयर फिजिबल। इट ऑल्सो नेसेसिटेट्स अ बेसिन वाइड मैनेजमेंट ऑफ रिवर सिस्टम्स टू बोथ कीप रिवर्स क्लीन एज वेल एज सर्व द पर्पज ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ यूजर्स। द नमामि गंगे प्रोजेक्ट इज अ गुड स्टार्ट इन दिस रिगार्ड। वी नीड टू एक्सटेंड सच थिंकिंग टू अदर रिवर सिस्टम्स इन इंडिया एंड द इंडियन सबकॉन्टिनेंट, एस्पेशली इन द ईस्टर्न पार्ट ऑफ आर कंट्री। इन कंक्लूजन आई वुड अर्ज अ वाटर मैनेजमेंट अप्रोच दैट इज लोकलाइज्ड। इट शुड एम्पावर विलेज एंड नेबरहुड कम्युनिटीज एंड बिल्ड देयर कैपेसिटी टू मैनेज एलोकेट एंड वैल्यू देयर वाटर रिसोर्सेज। एनी 21st सेंचुरी वाटर पॉलिसी मस्ट फैक्टर इन द कॉन्सेप्ट ऑफ द वैल्यू ऑफ वाटर। इट मस्ट एनकरेज ऑल स्टेक होल्डर्स इंक्लूडिंग कम्युनिटीज टू एक्सपांड देयर माइंड्स एंड टू ग्रेजुएट फ्रॉम एलोकेटिंग अ क्वांटम ऑफ आर वाटर टू एलोकेटिंग अ क्वांटम ऑफ बेनिफिट्स टू वन एंड ऑल। ऑफ कोर्स दिस क्वांटम ऑफ बेनिफिट्स विल बी डायनेमिक। इट विल इनएविटेबली बी लिंक्ड टू द मैपिंग एंड फॉरकास्ट ऑफ लाइवलीहुड पैटर्न्स इन ह्यूमन सोसाइटी। दीज कीप इवॉल्विंग। एसेस टू वाटर इज अ बायवर्ड फॉर ह्यूमन डिग्निटी एंड सर्वाइवल। थैंक यू सो मच। देखिए दोस्तों, इस डिक्टेशन की स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा करके चली थी मैंने, क्योंकि लास्ट डिक्टेशन में मैंने काफ़ी स्लो बोला था, तो नीचे कमेंट में मैंने पढ़ा था कि काफ़ी लोगों को दिक्कत हुई जो फास्ट टाइम में लिखते हैं, तो मैंने इस डिक्टेशन को फास्ट ही रखा है। अगर इसकी स्लो में प्रैक्टिस करनी है, जो बिगनर्स एडवांस लेवल में अभी नहीं आए हैं, फास्ट इतना नहीं लिख पाते हैं, यूट्यूब की सेटिंग में ऑप्शन रहता है स्पीड को कम करने का, ठीक है, तो वहाँ पे जा करके आप इसकी स्पीड को कम करके लिख सकते हैं, है ना, ये ऑप्शन है आप लोगों के पास में। और इसका जो डिफ़िकल्ट वर्ड का आउटलाइन है, इसका मैंने फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो चुका है 3 से 4 दिन पहले। सेकंड पार्ट जो है इसका डिफ़िकल्ट वर्ड के आउटलाइंस का, मैं बहुत जल्दी रिकॉर्ड करके आप लोग को अवेलेबल यहाँ पे हो जाएगा इस चैनल पे। तो पहले प्रैक्टिस कर लीजिएगा जो बिगनर्स है, उसके बाद इसको लिखिएगा, है ना, और इस तरीके से अपना प्यार और सपोर्ट बनाते रहिएगा। अगर वीडियो लाइक, अगर डिक्टेशन अच्छा लगे, स्पीड अच्छी हो, आप उसको लिखते बन जाए, तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। कहीं पे अगर दिक्कत हो तो भी कमेंट करके बताइएगा। नीचे में आपको मेरा टेलीग्राम व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा होगा स्क्रीन पर। आपसे अगर किसी वर्ड की आउटलाइन नहीं बन पाती है, शॉर्ट आउटलाइन नहीं बन पाती है, तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। टेलीग्राम पे मेरा ग्रुप है YSG के नाम से, आप वहाँ पर मुझसे जुड़ सकते हैं। दिव्यांशर का भी ग्रुप बना हुआ है, वहाँ पे भी आप इनसे जुड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें।